क्या हो? खड़े हो? खड़े हो आप? कैसी? खड़े होइए। काहे के लाने? उठो तो तुम क्या कर रहे हो यहाँ पर? लेट रहे हैं। घर है तुम्हारा ये? नहीं, घर तो नहीं है ये ऑफिस है कि घर है? भैया, रात भर जगह यहाँ है। कहाँ पर? यहीं पे। तो ऑफिस ये घर सोने की जगह है कि ऑफिस है कि घर है? अरे यार, तुम्हारी ऐसी बात करने लगा था। हाँ। ड्यूटी नहीं देखा कितनी कैसी ड्यूटी कर रहे हैं हमारे। अच्छा, आपको मालूम है कि आप कहाँ पे हो इस वक्त? कार्यालय में है। कार्यालय में? तो ये सोने की जगह है। सोने की नहीं है, लेकिन हाँ थके भाई रहते हैं तो थोड़ी बहुत लेट लेट जी। जा। एक मिनट, आप नाम क्या है आपका? एक मिनट इधर आइए। तो देखा आपने, जनपद पंचायत में कर्मचारी अब शराब पीकर वहां सो रहे हैं और जब पंजाब केसरी के संवाददाता इम्तियाज चिश्ती ने उन्हें उठाया तो किस तरह यहाँ वहाँ की बातें शुरू कर दी। दरअसल ये वीडियो मध्य प्रदेश की दमोह जनपद पंचायत का है। ये जनपद पंचायत अब शराबी और नशेड़ियों का अड्डा बन गई है। अब ऑफिस टाइम में कर्मचारी शराब के नशे में खर्राटे मारकर सोते देखे जा रहे हैं। इतना ही नहीं, ऑफिस में जगह जगह शराब की बोतलें पाई जाती हैं। दमोह जिले की ये जनपद पंचायत, जिसके अंतर्गत लगभग 90 ग्राम पंचायत आती हैं, जिनका संचालन इस ऑफिस के माध्यम से किया जाता है। लेकिन अब यह ऑफिस शराबी कर्मचारियों और नशेड़ियों का अड्डा बनता जा रहा है। यहाँ पर कर्मचारी ऑफिस टाइम में एक दूसरे को जमकर शराब परोसते हैं, जिसकी गवाह जनपद पंचायत कार्यालय के परिसर में पड़ी ये शराब की बोतलें हैं। पी के जब शराब का डोज बढ़ जाता है तो ऑफिस के ही चैम्बर के सोफे पर इस तरह से खर्राटे सुनाई देने लगते हैं। खर्राटे मारकर सोता ये दमोह जनपद पंचायत कार्यालय का कर्मचारी घनश्याम प्रसाद रजक है, जिसकी ऑफिस में तूती बोलती है क्योंकि इसके सर पर हाथ है जनपद CEO RD पटेल का, जो कर्मचारी होने की दोहरी भूमिका निभाता है। रिकॉर्ड की आवक जावक की जिम्मेदारी भी इसी के पास है। आप देख सकते हैं कि जब सारा ऑफिस खुला हुआ है तो ये जनाब ऑफिस टाइम में शराब के नशे में धुत होकर आराम से गहरी नींद में जमकर खर्राटे मार रहे हैं। आपको बता दें, ये वही कर्मचारी हैं जो दमोह जनपद पंचायत का रिकॉर्ड सुधा चोर भी हैं, जिसके शासकीय वाहन के टायर चोरी करने और शराब खोरी करने पर जिला पंचायत CEO डॉक्टर गिरीश मिश्रा ने इसे सस्पेंड कर दिया था। अब फिर से शराब के नशे में ऑफिस में ड्यूटी के दौरान खर्राटे मारता देखा जा सकता है। इस पर जनपद CEO RD पटेल की दलील सुनेंगे तो आप भी हैरत में पड़ जाएंगे। शराब के नशे में? शराब के नशे में है वो। नशे में जी। अब आपकी क्यों यार, तुम दारू पी के कार्यालय आते हो? और सब 6 बजे आ गए थे। हाँ, लेट गए। 6 बजे आ गए थे सब मिले। लेट गए थे। तो रात 10-11 बजे गए थे। तुम कहाँ सो रहे थे? उपाध्यक्ष के कमरे में दारू पी के? हाँ। मेडिकल करवाया तुम्हारा? बिल्कुल। इस वक्त हम दमोह जनपद पंचायत के कार्यालय में मौजूद हैं और मैं आपको बता दूं, ये वो कार्यालय है जहां से जिले भर की पंचायतों का संचालन किया जाता है, या यूं कहें कि दमोह जिले की तमाम पंचायतों का रिकॉर्ड इसी कार्यालय में रहता है। लेकिन अफसोस कि उसी रिकॉर्ड की जिम्मेदारी यहाँ पर उन कर्मचारियों के हवाले है जो ऑफिस में सरेआम ड्यूटी के दौरान शराब के नशे में खर्राटे मारते हैं, जैसा कि आपने तस्वीर में देखा। लेकिन इनके उच्च अधिकारी ऐसे शराबी कर्मचारियों पर कोई कार्रवाई नहीं करते। इम्तियाज चिश्ती, पंजाब केसरी, दमोह।